अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब। आज हम बनाने वाले हैं आलू चिकन के डोनट्स, जो कि बहुत ही ईजी हैं और ये बहुत ही हेल्दी होते हैं। ये बच्चों के लिए भी बहुत ही हेल्दी हैं। तो आइए देखते हैं हमें इसके लिए किन किन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है। इसके लिए हमें चाहिए 4 से 5 बड़े आलू बॉयल, 4 से 5 चम्मच ब्रेड क्रम्स, हाफ kg बॉयल्ड चिकन, 2 चम्मच सफ़ेद ज़ीरा, 4 से 5 चम्मच मैदा, 3 से 4 चम्मच सूजी, 1 चम्मच लाल मिर्च, धनिया, 2 से 3 बड़ी कटी हुई मिर्चें, 1 चम्मच काली मिर्चें, 1 अंडा, 1 चम्मच लहसुन का पेस्ट, 1 चम्मच नमक। अब हम इसके अंदर मैदा डालेंगे, सूजी, अंडा, ब्रेड क्रम्स, लहसुन का पेस्ट, सफ़ेद ज़ीरा, सब्ज़ मिर्चें, धनिया, काली मिर्चें, नमक, सफ़ेद मिर्च, लाल मिर्च। तो हमारी सारी चीज़ें इसमें ऐड हो चुकी है। अब हम इसको मिक्स करेंगे। ये तो हम सबसे पहले थोड़ा सा मिक्सचर लेंगे, इसको इस तरह गोल करेंगे। इस तरह गोल करना है। ये गोल हो जाएगा। इसके अंदर इस तरह उंगली से दोनों साइडों पे डोनट की थोड़ी थोड़ी शेप देनी है और इसको इस तरह प्लेट में रखते जाना है। इसी तरह हम बाकी भी तैयार करेंगे। ये तो हमारे चिकन डोनट्स फ्राई होने के लिए रेडी हैं। अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। सबसे पहले फ्राई पैन में कुकिंग ऑयल डालेंगे। हमने इनको शैलो फ्राई करना है, डीप फ्राई नहीं करना, इसलिए ऑयल हम थोड़ा लेंगे। ऑयल हमारा हल्का सा गर्म होने लग गया। अब हम इनको ऑयल में रखेंगे। हम अपने डोनट्स निकाल लेंगे। इसी तरह हम अपने बाकी फ्राई कर लेंगे। तो हमारे आलू चिकन के डोनट्स रेडी हैं। आप इन्हें चाय के साथ ट्राई करिए, बहुत ही मज़े के बनते हैं। ये देखिए अंदर से कितने ज़बरदस्त बने हैं। और आप इसे इस तरह जिप बैग में डालिए और फ्रीज़ कर दिए और जितने टाइम मर्ज़ी के लिए फ्रीज़ करिए और जब आपका दिल चाहे इसे निकाल कर फ्राई करिए। तो आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन पर भी क्लिक करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही अच्छी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।